Hello everyone and welcome to Mechanical Classes by Swati। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ नॉकिंग के बारे में डिस्कशन करने वाली हूँ। नॉकिंग क्या होता है और कौन कौन से फैक्टर्स है जो नॉकिंग को अफेक्ट करता है दोस्तों, वो सब आज हम लोग इस वीडियो में दोस्तों डिस्कशन करने वाले हैं। तो वीडियो को दोस्तों आप एंड तक जरूर देखिए, क्योंकि नॉकिंग जो है उसके टॉपिक आपको सेमिस्टर एग्जाम में भी क्वेश्चंस आते हैं नॉकिंग के बारे में। अगर आप कोई एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तब भी आपको नॉकिंग के रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं दोस्तों। तो नॉकिंग जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए ये वीडियो दोस्तों बहुत ही इंफॉर्मेटिव और बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिए और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कीजिए दोस्तों, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, ताकि आगे जाके जो भी मैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग रिलेटेड वीडियोज बनाऊंगी उसका नोटिफिकेशन दोस्तों डायरेक्टली आपके मोबाइल में पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, नॉकिंग मतलब एक अनप्लेजेंट साउंड आपके इंजन के से आना, वो एक अनप्लेजेंट साउंड है। टक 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 करके एक साउंड आता है इंजन के अंदर, तो वो दोस्तों वही होता है नॉकिंग, जो कि कब होता है, जब जनरेट होता है अनवांटेड प्रेशर वेव। जब जनरेट होता है कंबशन चेंबर के अंदर अनवांटेड प्रेशर वेव जब जनरेट होता है, तब जाके नॉकिंग जो है वो होती है। और उसके वजह से क्या होती है, आपको एक अनप्लेजेंट प्रेशर वेव, एक अनप्लेजेंट साउंड जो है वो सुनने को मिलता है दोस्तों। फॉर एग्जाम्पल आप देख सकते हैं कि नॉकिंग के वजह, जब नॉकिंग होती है, जब उसको प्रिवेंट आप ना करें तो आप देख सकते हो कि ऐसे इंजन के वॉल्स जो है कैसे बन जाते हैं। ये आप पिस्टन भी देख सकते हो कैसे पिस्टन जो है वो खराब हो गई है। तो अगर आप नॉकिंग को तुरंत दोस्तों प्रिवेंट ना किए तो क्या होता है कि धीरे धीरे करके आपका जो वॉल्स, कंबशन वॉल्स है, वॉल्स ऑफ द सिलेंडर है, वो खराब हो जाएंगे, पिस्टन खराब हो जाएगा, और एट द एंड अल्टीमेटली यू विल फाइंड दैट द इंजन विल बी सीज्ड। इंजन पूरा एकदम से बंद पड़ जाएगा। ओके, तो ये नॉकिंग दोस्तों एक अनवांटेड प्रेशर वेव जब जनरेट होती है इंजन के अंदर, तब जाके ये नॉकिंग होती है और आपको सुनने को मिलता है एक अनप्लेजेंट साउंड, जो कि बहुत ही, उसको तुरंत ही दोस्तों रोकना चाहिए। वरना क्या होता है कि पूरा जो इंजन का वॉल है दोस्तों, आप देख सकते हो कि पूरा कैसे खराब हो गया है वो। ओके, तो दोस्तों नॉकिंग जो है वो यूजुअली एसोसिएटेड होता है एसआई इंजन में दोस्तों देखने को मिलता है। एसआई इंजन मतलब स्पार्क इग्निशन इंजन, और स्पार्क इग्निशन इंजन का मतलब जिस इंजन में आपको स्पार्क प्लग देखने को मिलता है उस इंजन को दोस्तों एसआई इंजन दोस्तों बोला जाता है। और यूजुअली दोस्तों पेट्रोल इंजन में मतलब जो भी गाड़ी आपका पेट्रोल में चलता हो उस गाड़ी को हम लोग बोलते हैं क्या, स्पार्क इग्निशन इंजन। और उसी गाड़ी में दोस्तों नॉकिंग की टेंडेंसी जो है वो हायर रहता है। ओके, नॉकिंग एक ऊपर डिपेंड करता है, डिपेंड्स ऑन द ऑटो इग्निशन क्वालिटी ऑफ द फ्यूल। नॉकिंग यूजुअली किसके ऊपर डिपेंड करता है दोस्तों, ऑटो इग्निशन या फिर सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर ऑफ द फ्यूल। अगर सेल्फ इग्निशन टेम्परेचर ऑफ द फ्यूल ज्यादा हो तो नॉकिंग की टेंडेंसी जो है वो कम रहती है दोस्तों। ओके, तो जानते हैं पहले दोस्तों एलाबोरेटली कि नॉकिंग क्या होता है, कौन कौन से फैक्टर्स है दोस्तों नॉकिंग के रिलेटेड। देखिए दोस्तों, हमारा जो भी आजकल के गाड़ियों में 4 स्ट्रोक इंजन जो है वो लगा रहता है, राइट। तो 4 स्ट्रोक इंजन में दोस्तों क्या होता है कि चारों प्रोसेसेस होता है, जैसे कि सक्शन हो गया, कंप्रेशन हो गया, पावर स्ट्रोक हो गया और एग्जॉस्ट स्ट्रोक हो गया, राइट। तो जब भी दोस्तों पिस्टन जो है एट द एंड ऑफ द कंप्रेशन स्ट्रोक क्या करता है, पिस्टन जो है ऊपर उठता है, दैट इज टू द ट्राइंग टू रीच द टॉप डेड सेंटर। ओके, आप देख सकते हो इस फोटो में, इस डायग्राम में आप देख सकते हो। देखिए पिस्टन जब राइज करता है फ्रॉम बॉटम डेड सेंटर टू टॉप डेड सेंटर, देन दैट टाइम व्हाट हैपेंस, द स्पार्क प्लग इग्नाइट्स द एयर फ्यूल मिक्सचर। तब देखिए स्पार्क प्लग जो है इग्नाइट करता है एयर फ्यूल मिक्सचर को। जब भी पिस्टन एट द एंड ऑफ द कंप्रेशन स्ट्रोक, जब भी पिस्टन जाता है बॉटम डेड सेंटर से टॉप डेड सेंटर तक, तो क्या होता है, एयर फ्यूल मिक्सचर जो है वो इग्नाइट होता है। ओके, स्पार्क प्लग जो है वो उसको इग्नाइट करता है उस एयर फ्यूल मिक्सचर को। लेकिन दोस्तों स्पार्क प्लग किसको इग्नाइट करता है, जो भी एयर फ्यूल मिक्सचर उसके कांटेक्ट में आता है, स्पार्क के कांटेक्ट में आता है, उसी को ही वो इग्नाइट करता है। जो भी एयर फ्यूल मिक्सचर इसके स्पार्क के कांटेक्ट में आएगा उसी को ही वो इग्नाइट करेगा। बाद में क्या होता है कि वो फ्लेम फ्रंट धीरे धीरे करके इस तरह से ट्रैवल करता है और पूरा कंबशन, पूरा जो सिलेंडर के अंदर जो भी एयर फ्यूल मिक्सचर है वो बर्न होता है। ओके, तो सीरियली ऐसे ट्रैवल करता है वो। ओके, ये होता है आपका नॉर्मल कंबशन प्रोसेसेस में। ओके, इस डायग्राम में भी मैं आपको दिखाती हूँ।
देखिए जब भी जो भी एयर फॉइल मिक्सचर इसके कांटेक्ट में आएगा, इसके स्पार्क के कांटेक्ट में आएगा, तो वो क्या करेगा, उसी को जला देगा, उसी को इग्नाइट कर देगा। बाद में क्या होगा, उसके कांटेक्ट में आने के कारण फ्लेम फ्रंट जो एयर फॉइल मिक्सचर है वो जलेगी और कुछ इस तरह से ट्रैवल करेगी। ये जो होता है ये नॉर्मल कंबशन चेंबर में होता है। नॉर्मल इंजन में जब भी एयर फॉइल मिक्सचर की बर्निंग होती है तब ऐसे फ्लेम जो है वो ट्रैवल करते हैं। लेकिन अगर हम नॉकिंग की बात करें दोस्तों तो ऐसा नहीं होता है। तो फिर क्या डिफरेंस होता है, मान के चलिए कि कंबशन चेंबर की टेम्परेचर जो है बहुत हाई हो गया है। ओके, तो क्या होता है कि हॉटस्पॉट जो है वो जनरेट हो जाती है। ओके, हॉटस्पॉट मतलब बहुत हाई टेम्परेचर हो, कभी कभी एयर फ्यूल में जब टेम्परेचर ऑफ द जब भी फ्लेम जो जलती है ना तब कब होता, तब एयर जो सिलेंडर का जो टेम्परेचर है वो बहुत बढ़ता है। सिलेंडर का टेम्परेचर जो है कभी कभी बहुत बढ़ जाता है। ओके, तो उसके वजह से क्या होता है, हॉटस्पॉट जनरेट होती है। और उसी स्पॉट में दोस्तों अगर टेम्परेचर ऑटो इग्निशन टेम्परेचर ऑफ द फ्यूल से भी ज्यादा हो गया तो क्या होता है कि यहां पर दोस्तों एक फ्लेम जो है खुद पे खुद फ्लेम और एयर फ्यूल मिक्सचर जो है वो खुद पे खुद जलने लगती है और फिर ये फ्लेम फ्रंट दोस्तों ऐसे ट्रैवल करता है। मतलब यहां पर एक सेकेंडरी फ्लेम फ्रंट जो है वो जनरेट होती है। ओके, फिर से रिपीट कर रही हूं दोस्तों, जो हॉटस्पॉट होता है ना, वहां पर हॉटस्पॉट मतलब क्या है कि जिस जगह पे टेम्परेचर बहुत ज्यादा हो। ओके, इन कंपैरिजन टू अदर प्लेसेस। ओके, तो वहां पर दोस्तों क्या होता है कि उस प्लेसेस में अगर ऑटो इग्निशन टेम्परेचर ऑफ द फ्यूल से भी टेम्परेचर अगर ज्यादा हो गया तो क्या होता है, एयर फ्यूल की मिक्सचर जो है वो ऑटोमेटिकली बर्न होने लगती है। ऑटोमेटिकली दे विल बर्न। ओके, और वहां पर एक फ्लेम फ्रंट भी जनरेट होगा। यहां पर जो स्पार्क प्लग ने जलाई है फ्लेम को, वो फ्लेम भी जा रही है। तो जब ये प्राइमरी फ्लेम फ्रंट और ये सेकेंडरी फ्लेम फ्रंट दोनों कोलाइड करेंगे, जब भी ये प्राइमरी फ्लेम फ्रंट और सेकेंडरी फ्लेम फ्रंट दोनों कोलाइड कर जाएंगे, टकराएंगे, तो क्या होगा कि बहुत ही हाई प्रेशर वेव जनरेट होगी, एक अनवांटेड प्रेशर वेव जनरेट होगी। ओके, तो उससे क्या होगा दोस्तों, जब भी आप देखिए नॉर्मल कंबशन चैम्बर में धीरे धीरे करके जब भी एयर फ्यूल मिक्सचर की बर्निंग होती है तो वो क्या करता है, एक प्रेशर जनरेट करता है जिसके वजह से पिस्टन धीरे धीरे करके बॉटम डेड सेंटर तक आता है। लेकिन यहां पर एक अनवांटेड प्रेशर वेव जनरेट हो रही है नॉकिंग में, तो उसके वजह से क्या होगा, पिस्टन जो है धड़ांग से जाके बॉटम डेड सेंटर में पहुंचेगी। तो उससे क्या होगा, धीरे धीरे करके ये जो कंबशन चैम्बर है वो खराब हो जाती है दोस्तों। ओके, इसके वॉल्स खराब होते हैं, पिस्टन खराब होती है और बाद में इंजन जो है सीज हो जाती है। और आपको पहले तो एक अनप्लीजेंट साउंड्स जो सुनने को मिलता है, फिर बाद में धीरे धीरे करके आपने अगर नॉकिंग की टेंडेंसी को रोके नहीं तो क्या होता है कि धीरे धीरे इंजन आपका पूरा खराब हो जाता है। कंबशन जो वॉल्स है वो खराब हो जाता है, पूरा इंजन सीज भी हो सकता है दोस्तों। ओके, तो कौन कौन से फैक्टर्स है दोस्तों जो कि नॉकिंग को अफेक्ट करता है। पहला फैक्टर है दोस्तों डेंसिटी फैक्टर। मान के चलिए, आप हमेशा याद रखिए दोस्तों कि चार्ज की डेंसिटी हमेशा कम रहेगी, तभी जाके आप टेम्परेचर जो है वो कम राइज होगी सिलेंडर के अंदर, जिसके वजह से नॉकिंग को आप प्रिवेंट दोस्तों कर सकते हो। फॉर एग्जांपल दोस्तों कंप्रेशन रेशियो की हम बात करें, देखिए अगर कंप्रेशन रेशियो को हम बहुत ही बढ़ा देंगे तो क्या होगा, टेम्परेचर अंदर बहुत बढ़ेगा, इट विल इंक्रीज द डेंसिटी ऑफ चार्ज की डेंसिटी को बढ़ाएगा वो। ओके, चार्ज की डेंसिटी बढ़ेगी तो नॉकिंग की टेंडेंसी बढ़ेगी। इसके वजह से कंप्रेशन रेशियो को पेट्रोल इंजन में यूजुअली कम रखा जाता है। ओके, और फिक्स भी रखा जाता है। नेक्स्ट, मास ऑफ चार्ज इंड्यूस्ड। ओके, अगर हम ज्यादा मास ऑफ एयर को सिलेंडर के अंदर भेज देंगे तो क्या होगा, वो नॉकिंग की टेंडेंसी को बढ़ा देगा। चार्ज की जो है जो मास ऑफ द एयर है वो कैसे बढ़ता है दोस्तों, सुपर चार्जिंग की वजह से बढ़ सकता है। अगर हम एक गाड़ी में अगर सुपर चार्जर लगा दिया जाए तो क्या होगा, सुपर चार्जर का मेन काम क्या है, सुपर चार्जर एक एयर कंप्रेसर है जो कि एयर की टेम्परेचर को बढ़ाएगा, प्रेशर को बढ़ाएगा और मास ऑफ द एयर इंड्यूस्ड इनसाइड द कंबशन चेंबर उसको भी बढ़ाएगा। और एयर की मास अगर बढ़ जाएगी तो क्या होगा कि उससे भी नॉकिंग की टेंडेंसी जो है वो बढ़ जाती है दोस्तों। ओके, नेक्स्ट नंबर 2, टाइम फैक्टर। ओके, टाइम ऑल्सो प्लेज एन इंपॉर्टेंट रोल इन केस ऑफ नॉकिंग।
तो पहला होता है दोस्तों, देखिए इंजन का साइज। अगर इंजन का साइज अगर बहुत बड़ा है तो क्या होगा कि फ्लेम को ज्यादा टाइम तक ट्रैवल करना पड़ेगा। ओके, सपोज इंजन का साइज इतना बड़ा है तो क्या होगा, फ्लेम तो ज्यादा टाइम लगेगा ना पूरा एकदम पूरा एंड तक पहुंचने के लिए। फ्लेम को तो पूरा बहुत ज्यादा टाइम लगेगा उसको, तो उससे क्या होता है कि नॉकिंग की टेंडेंसी जो है वो बढ़ती है दोस्तों। ओके, क्योंकि ज्यादा टाइम उसको लग रहा है पूरा यहां से यहां तक पहुंचने के लिए। ओके, तो उससे भी दोस्तों नॉकिंग बढ़ती है। इसलिए इंजन का साइज कॉम्पैक्ट रहे तब ठीक है, लेकिन बड़ा होगा तो फ्लेम को ज्यादा डिस्टेंस तक ट्रैवल करना पड़ेगा, और ज्यादा डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ेगा तो नॉकिंग की टेंडेंसी बढ़ेगी दोस्तों। ओके, नेक्स्ट स्पार्क प्लग की लोकेशन। ओके, स्पार्क प्लग लोकेशन, अगर हम स्पार्क प्लग को दोस्तों यहां पर रखे या यहां पर रखे तो ज्यादा डिस्टेंस उसको, सपोज मान के चलिए ये आपका कंबसन चेंबर हो गया, राइट, ये आपका स्पार्क प्लग, ये आपका पिस्टन, राइट। अगर मैं स्पार्क प्लग को इधर रखूं या इधर रखूं तो क्या होता है दोस्तों, उसको ज्यादा समय लगेगा फ्लेम को बर्न करने में। ओके उसको ज्यादा समय लगेगा फ्लेम को बर्न करने में। लेकिन अगर मैं क्या करूं कि स्पार्क प्लग को सेंटर में रख दूं, ओके, सेंटर में रखूं तो क्या होगा कि मेरा जो फ्लेम फ्रंट है वो जल्दी जल्दी बर्न करना लगेगा। जल्दी जल्दी बर्न करने लगेगा तो नॉकिंग की टेंडेंसी कम होगी। इसके वजह से दोस्तों क्या होता है कि स्पार्क प्लग को यूजुअली बीच में ही रखा जाता है, इनलेट वाल्व और एग्जॉस्ट वाल्व के बीच में यूजुअली आपको सेंटर में दोस्तों देखने को मिलेगा, ताकि वो इजीली क्या करेगा कि जो भी एयर फ्यूल मिक्सचर है वो फटाफट उसको बर्न कर लेगा। ओके, फटाफट बर्न कर लेगा मतलब जो सेंटर में जो भी एयर फ्यूल मिक्सचर इसके कॉन्टेक्ट में आएंगे पहले उसको बर्न करेगा, फिर धीरे धीरे करके फटाफट जो है पूरा एयर फ्यूल मिक्सचर बर्न करने लगेगा। लेकिन अगर हम साइड में रखें या कुछ इधर उधर रखेंगे तो वो ज्यादा टाइम लेगा बर्न करने में, एयर फ्यूल मिक्सचर को ज्यादा टाइम लगेगा दोस्तों बर्न करने में। तो उसके वजह से क्या होता है कि नॉकिंग की टेंडेंसी जो है वो बढ़ जाती है दोस्तों। ओके, नेक्स्ट है कॉम्बसन चेंबर। कॉम्बसन चेंबर भी दोस्तों मेन रोल प्ले करता है। अगर कॉम्बसन चैम्बर आपका कॉम्पैक्ट है, मतलब कम साइज का है, छोटा है, तो क्या होता है कि फ्लेम जो है जल्दी जल्दी ट्रैवल कर लेगा और नॉकिंग की टेंडेंसी को हम कम कर सकेंगे। लेकिन बड़ा होगा कॉम्बसन चैम्बर तो फिर हॉटस्पॉट ज्यादा जनरेट होगी। ओके, और फ्लेम को भी ज्यादा डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ेगा, तो उसके वजह से नॉकिंग की टेंडेंसी दोस्तों बढ़ जाती है, राइट। नेक्स्ट टेम्परेचर। टेम्परेचर भी दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। देखिए, अगर हम टेम्परेचर को बढ़ा के अंदर भेज दे कॉम्बसन चेंबर के अंदर तो क्या होगा कि नॉकिंग की टेंडेंसी ऑब्वियसली बहुत ही बड़ा होगी। ऑब्वियसली दैट विल इंक्रीज, नॉकिंग की टेंडेंसी बढ़ जाएगी। तो यूजुअली दोस्तों क्या होता है, सुपर चार्जिंग जिस गाड़ी में लगा होगा सुपर चार्जर, वहां पर नॉकिंग की टेंडेंसी बढ़ती है। क्यों? क्योंकि देखिए सुपर चार्जर एक एयर कंप्रेसर है। जब इनलेट एयर जब एंट्री करती है सुपर चार्जर में तो क्या होता है, वो प्रेशर बढ़ाता है, टेम्परेचर बढ़ाता है, और मास ऑफ द एयर इंट्रोड्यूस्ड इनसाइड द कंबसन चैम्बर उसको भी बढ़ाता है। मतलब टेम्परेचर भी बढ़ा, प्रेशर भी बढ़ा और मास भी बढ़ रहा है, द चार्ज भी बढ़ रहा है। तो उसके वजह से क्या होता है कि नॉकिंग की टेंडेंसी दोस्तों बढ़ती है। ओके, क्योंकि आप टेम्परेचर बढ़ा के भेज रहे हो कंबसन चैम्बर के अंदर। ओके, तो उससे नॉकिंग जो है बढ़ जाती है दोस्तों। ओके, और जो कंबशन चेंबर की वॉल है ना वो भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ओके, अगर वॉल की टेम्परेचर दोस्तों उसका वॉल की टेम्परेचर जो है हायर है, टेम्परेचर जो है कंबशन चेंबर की वॉल है उसका टेम्परेचर अगर हाई है तो क्या होता है, वो ऑटो इग्निशन की चांसेस को बढ़ा देता है, जो कि अगेन नॉकिंग की टेंडेंसी को बढ़ाता है दोस्तों। तो दोस्तों ये सब फैक्टर्स है नॉकिंग का। आई होप आपको इस वीडियो में दोस्तों नॉकिंग समझ में आई होगी, फैक्टर्स विच अफेक्ट्स द नॉकिंग वो भी समझ में आई होगी दोस्तों। कुछ डाउट्स हो मुझे कमेंट सेक्शन में दोस्तों जरूर पूछिए, मैं आपकी डाउट्स को क्लियर करने की पूरी से पूरी कोशिश करूंगी। और वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, ताकि आगे जाके दोस्तों जो भी मैं वीडियोस बनाऊंगी मैकेनिकल इंजीनियरिंग रिलेटेड उसका नोटिफिकेशंस डायरेक्टली आपके मोबाइल में पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो को मैं यहाँ पर ही एंड करती हूँ, फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। थैंक